Precaution: use only sketch pen for color. Treatment should be taken for 4 hours once a day. Patients should not stop their medicines immediately. Ladies should not treat themselves by pregnancy and periodic cycle. After treatment, if there is irritation, remove the color. नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। कलर थेरेपी में आपका स्वागत है। अगर आपको सर्दी, बुखार और खांसी है तो इसके लिए कलर थेरेपी में बहुत ही आसान सा ट्रीटमेंट है। इसलिए आपको 3 कलर की स्केच पेन लेनी पड़ेगी, येलो, ब्लू एंड ऑरेंज। येलो कलर की स्केच पेन लेके आपको आपके राइट हैंड साइड पे अंगूठे में इस जगह एक डॉट करना है। इसके बाद ब्लू कलर की स्केच पेन से यहां 2 डॉट्स बनाने हैं और ऑरेंज कलर से इस जगह पे। धन्यवाद।